वह उठी तो उसके तकिए पर बालों के टुकड़े बिखरे हुए थे और यही बात उस क्षेत्र की लगभग 1 दर्जन अन्य लड़कियों के साथ भी हुई। माता पिता ने अपनी खिड़कियां बंद कर लीं और अपने बच्चों के कमरों में सो गए, इस डर से कि कहीं भूतिया नाई प्रकट न हो जाए। और हालांकि पुलिस ने उसकी तलाश की, लेकिन उन्हें कुछ नहीं मिला। लेकिन जब उन्होंने एक अलग हमले की जांच की तो उन्हें संदिग्ध के आंगन में कैंची और बाल मिले। हालांकि उसने कहा कि वह निर्दोष है, उसे गिरफ्तार कर लिया गया और 10 साल की जेल की सजा सुनाई।